कि मुझे नहीं पता इसके दरबार से क्या मिलता है और क्या नहीं मिलता, लेकिन मुझे इतना जरूर पता है इसका नाम लेने से जो दिल को सुकून मिलता है इस दुनिया के किसी कोने में नहीं मिलता। जो इसके दरबार में जाने से सुकून मिलता है, ऐसा लगता है कि मैंने मेरी सारी चिंताएं मेरे पिता पे छोड़कर चला आया। मुझे ऐसा लगता है, इसीलिए कहा प्रेमी ने बाबा हमारे लिए एक ही सुख का दरवाजा है, वो है आपका।